हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V29e एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है ना, तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ कन्फर्मेशन आपको ये कर लेनी है। सबसे पहले देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्टेटस बार होता है ना, इसके अंदर आपको चेक करना है कि आपका जो ब्लूटूथ है वो आपका कहीं दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। हमारा जो ब्लूटूथ होता है, जब दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना, तो हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। ये आपको चेक करना है, ये आपको ब्लूटूथ बंद कर देना है अगर कनेक्टेड है तो। आपको ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन जो है साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। अगर साइलेंट मोड पे अपना फोन लगा रखा है तो इसे आपको हटा देना है। एक कंफर्मेशन और करनी है कि आपके फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर ये आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको चौथा कंफर्मेशन ये करना है कि आपके फोन की जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है, अगर ये आपकी चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। अगर आपकी डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग स्टेटस बार में नहीं मिलती है तो आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये साउंड एंड वाइब्रेशन का इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये नीचे की साइड ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब के सामने वाला बटन आपका अगर चालू है तो इसे आपको जो है ना बंद कर देना है, ब्लैक कलर में ऑफ रहना चाहिए। ठीक है ना, तो दोस्तों ये आपको कुछ 3-4 कंफर्मेशन ये कर लेनी है। अगर ये सेटिंग्स अगर आपकी चालू रहती है तो आपकी स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती तो ये आपको बंद कर देनी है, अगर ये चारों सेटिंग आपकी चालू रहती है तो। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको कुछ और भी सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती तो आपको अपने फोन को एक बार जो है रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला जो पावर बटन होता है इसे दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब आपको एक चीज और यहाँ पर करनी है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो आपका अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सिस्टम है ना, वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके मोबाइल फोन का जो सिस्टम है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट कर देना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, इसे आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर दीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों ये मैंने आपको सारे प्रोसेस बताए, ये आप यूज करिए तो आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा जो आपके एरिया के आसपास होगा वहां आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी आपको सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।